जी अस्सलाम वालेकुम। ये एक सैमसंग की वॉशिंग मशीन आई है, इसको हम सर्विस करते हैं। अंदर वाला ड्रम आपको दिखाते हैं, ये देख रहे हैं, इसको केमिकल लगा के छोड़ देते हैं। उसके बाद फिर आपको अंदर जो इसके अंदर वाला छानने वाला ड्रम है ना, वो दिखाते हैं उसकी कंडीशन क्या है। असल में ना ये लोग 2-2 हज़ार रुपये में कर जाते हैं, हम 2,000 रुपये में नहीं करते, ओवरऑल मुकम्मल पार्ट्स खोलते हैं। ये इसका फ़िल्टर खोला हुआ है, ऊपर वाली बेस है, नीचे वाली बेस भी अलहदा कर देते हैं। अभी ये देख रहे हैं इसकी कंडीशन क्या है, सारे फ़िल्टर वगैरह गंदे हुए पड़े हैं। वो आते हैं लोग, वो 2,000 रुपये में सिर्फ आपका छानना निकाल के साफ़ कर देते हैं। ये बिल्कुल इस तरह सर्विस नहीं होती, ये होती है असल सर्विस। A to Z इसका पूरा पार्ट्स अलहदा होता है, ये सर्विस हुआ पड़ा है। ये आप चेक कर रहे हैं, नीचे बेस हर चीज़ उसका अलहदा पड़ा है। ये हम सर्विस करते हैं। अगर किसी भाई ने लाहौर में सर्विस करवानी है, वो हमसे रब्ता कर सकता है, कमेंट करें, हम उसको नंबर भेज देंगे, ठीक है। तो ये हमारी सर्विस है।